तेज गर्मी में बादलों ने दिलाई राहत की सांस। राजस्थान में भीषण गर्मी को देखते हुए दोपहर 2 बजे बाद खंडार क्षेत्र में हल्की बारिश हुई, जिसमें गर्मी के अंदर लोगों को राहत की सांस मिली और मौसम ठंडा हो गया, जिससे लोगों को अस्त व्यस्त जीवन में कुछ बदलाव हुए। तेज गर्मी के अंदर बच्चों गर्मी की तपत को झेल नहीं पा रहे थे, जो बारिश होने के कारण उसमें उछल कूद करने लगे और अपने आप को ठंडक महसूस किया। जहां पर देखा जा रहा था वहां पर गर्मी की तपत के कारण सरकार के द्वारा भी कई योजना चलाई जा रही थी, उसके बावजूद भी गर्मी से राहत नहीं मिल पाई और मौसम ने कुछ ही क्षणों में चारों ओर शीतलता से लोगों के जीवन को तर कर दिया।